कोई मतलब ही नहीं है। अजमेर शरीफ तौर पर मनाया जाता है। अजमेर में लोग पहुंच गए, वहां मंदिर ढूंढ रहे हैं, संभल की शाही जामा मस्जिद में मंदिर ढूंढ रहे हैं, तौर पर मनाया जाता है। ताजमहल में मंदिर ढूंढ रहे हैं। अरे भाई कोई सड़क पर तो नहीं उतर आया ना। 32,000 मुमताज साहब, लेकिन कोई सड़क पर उतरकर प्रोटेस्ट तो नहीं कर रहा है ना, कोई कानून अपने हाथ में तो नहीं ले रहा है ना। अदालत का रुख करना, अदालत का दरवाजा खटखटाना, ये तो हर किसी का हक है। आप भी अदालत जा सकते हैं अपनी अपनी मांग को लेकर, आप भी कोई याचिका लगा सकते हैं, अदालतें ही तो फैसला करेंगी ना। गया था। हाँ, क्या कह रहे हैं आप हैरिस साहब, कुछ कह रहे हैं? यहां मैं कह रहा हूं 1992 में तो कानून को हाथ में लिया गया था, मैंने सिर्फ इसका जिक्र किया है। और जाहिर सी बात है उस वक्त सनातन कहां थी। मैं इसी तरीके से मैं आपको बहुत छोटी सी, रेप किसी का होता है चाहे वो किसी कम्युनिटी का है, मुल्क शर्मसार होता है, लेकिन इसके बावजूद एक रेपिस्ट को, एक कम्युनिटी को, बिल्किस बानो के केस में जिन लोगों ने रेप किया था, जब अब आप ऐसे केस टू केस बात करेंगे हैरिस साहब, तो फिर बात कहीं और चली जाएगी, बात कहीं और चली जाएगी। प्रशांत मुकुंद जी, क्यों नहीं हो सकते? प्रशांत मुकुंद जी, जो बातें कही जा रही हैं इसका आपको जवाब देना चाहेंगे? फिर मैं एक बार फिर मैं दर्शकों का रुख करूंगा। अफराजुल ने मारा था। एक मिनट, ऐसे किसी की आवाज नहीं जाएगी, ऐसे किसी की आवाज नहीं जाएगी, मुझे आना पड़ेगा आपके पास। जी देखिए, आप जो बातें कर रहे हैं वो आप बात कर रहे हैं पुराने केसेस के, जिनके सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी आंसर दे चुका है, उनके ऊपर मंदिर बन चुके हैं। देश के सरकार के उन नियमों के खिलाफ जाना यहाँ का चर्चा का विषय नहीं, चर्चा का विषय है सनातन का ज्ञान अगर ना होता तो हम अपने खाली हाथ से, खुले हाथ से आप लोगों को कहते हैं आप आइए मंदिर में, लेकिन क्या किसी मस्जिद के अंदर ये बोला जाता है कि आइए आपका स्वागत है, आई मस्जिद के अंदर एकदम बोला जाता है, बोला जाता है वेलकम। आप इस पर राय ले लेते हैं, इस पर राय ले लेते हैं, इस पर राय ले लेते हैं। जी क्या कहना चाह रहे हैं आप? पता नहीं, सबसे बड़ी निशानी है। नहीं तो क्या ऐसा है, मैं अयोध्या में हिंदू चाहे कोई भी तीर्थ यात्रा हो, वहाँ पर कोई भी मुसलमान जा सकता है, वहाँ पर कोई भी हिंदू तीर्थ यात्रा हो पूरे विश्व में, वहाँ पर कोई भी मुस्लिम जा सकता है। ऐसा क्यों है कि मक्का मदीना में कोई गैर मुस्लिम नहीं जा सकते? दे रहा हूँ मेरे दोस्त, ठीक है। और कोई मेरे दोस्त बता दे रहा हूँ मैं खुद। पहले सुन लीजिए, पहले सवालात सुन लीजिए। जी मेरा सवाल मुमताज जी से है। मुमताज जी बोल रहे थे कि क्रांतिकारी लोग जो थे, कट्टरपंथी लोग थे, वो बाबरी मस्जिद को तोड़ दिया। राम मंदिर को तोड़ने वाले कौन थे? दूसरी बात कि पुरानी मस्जिद को जांच करके उस पर राम मंदिर बनाने की प्लानिंग चल रही है। आपके हिसाब से एक बात बताइए, आपकी जमीन आपके बाबा के राज में किसी और ने हथिया ली होगी, तो क्या आपको जब होश हवास होगा तो आप उसको ढूंढेंगे कि नहीं ढूंढेंगे? ठीक है। और कौन बोलना चाह रहे हैं? वो भी बता दें। जो फिलिस्तीन में हुआ उसके लिए भारत के मुसलमान जय फिलिस्तीन, फिलिस्तीन जिंदाबाद, इस तरह के नारे लगाने लगे और बहुत सारी दिक्कतें उन्हें पहले हुई थी। भारत माता की जय, वंदे मातरम पर आपत्ति थी, लेकिन एक दूसरे देश के नारे लगाना, जय फिलिस्तीन जय। अरे भाई, अगर कहीं जुल्म होगा तो आवाज उठेगी ना। बांग्लादेश में हिंदुओं के खिलाफ जुल्म हो रहा है तो भी तो हिंदुस्तानी ही आवाज उठा रहे हैं ना। जी, जुल्म के खिलाफ बोलने में कोई दिक्कत है? जी, फॉरेन पॉलिसी रही है। मैं राधाकांत झा जी। 500 वर्षों से हम सनातनी, राम इस देश के आस्था हैं, संस्कार हैं, और 500 वर्ष तक हम कोर्ट में केस लड़के उसके बाद राम की स्थापना हुई, उस पे हम जबरदस्ती नहीं किया, बिल्कुल नहीं। यही सनातनी है। अदालत का और ये लोग मस्जिद को तोड़ा था, ये लोग तोड़ा था। हुकूमत सिर्फ कोर्ट का ऑर्डर भी था कहा कि वो गलत था, सर्वे का, और सर्वे करने के कारण फैसला ये कट्टरपंथी और अयोध्या तो वहां जाके पुलिस तोड़ा था ना, से गोली चलाया, इस तरह से अपने आप में मारा। ये सारा संसार टीवी पे आजाद हिंदुस्तान में तोड़ा दूसरी गया। बात मैं जुड़े सुनिए पूछना चाहता हूँ, इन्होंने अस्ताप का नाम लिया, लेकिन राजस्थान में जिस गरीब दर्जी को सर से कलम कर दिया गया था, उस समय एक बार भी इनके मुंह से निकला था? बोला आई। ठीक है, आते हैं। एक सवाल और। जी, हमारे देश में हाँ, यहाँ पे भी अल्पसंख्यक है और बांग्लादेश में भी अल्पसंख्यक है। किसी भी देश के अंदर अगर अल्पसंख्यकों के साथ अत्याचार होता है तो देश बर्बादी की कगार पे जा रहा है। तो मेरा ये कहना है कि हमारी देश की सरकार हो या किसी भी देश की सरकार हो, अपने अल्पसंख्यकों का पूरा ख्याल रखें ताकि पूरे मुल्क में अमन और चैन सुकून रह सके। ठीक है। जी, अब जल्दी से एक कमेंट बिहारी जी आपसे। जी, आपने सुनी सारे लोगों की राय, क्या आपको नजर आ रहा है? मतलब बांग्लादेश का जो प्रकरण है उसकी तुलना क्या कहीं से भी यहाँ के हालात से की जा सकती है क्या? जैसा कुछ 1-2 एग्जाम्पल्स दिए गए, एक तरफ वो और दूसरी तरफ बांग्लादेश के हालात। तो समीर जी, मैं बस ये कहना चाह रहा हूँ कि अभी इतने देर से हम लोग कट्टरवादी सोच की चर्चा कर रहे हैं। जी, मैं
यहाँ पर ये प्रश्न पूछना चाह रहा हूँ कि बांग्लादेश जो है पाकिस्तान से अलग कैसे हुआ। अब देखिए, पाकिस्तान में सारे ज़्यादातर एक धर्म के लोग थे, कुछ ही माइनॉरिटीज़ थे। जो बांग्लादेश पाकिस्तान से अलग हुआ वो भी उसी धर्म के लोग थे। आप देखिए, कट्टरवादी सोच जो है सिर्फ दूसरे धर्म के लिए अप्लाई नहीं हो रहा है, सेम धर्म पे भी अप्लाई हो रहा है। कट्टरवादी सोच क्या है कि अगर मान लो कि कोई माइनॉरिटीज है तो उसके ऊपर अत्याचार करो, जब माइनॉरिटीज खत्म हो गई तो आपस में लड़ो और आपस में जो इसको ख़त्म करो। तो आप देखिए, वही सेम धर्म के लोग एक ही देश में जब इतनी दिक्कत हो गई तब पाकिस्तान से बांग्लादेश अलग हुआ। तो मैं अभी दूसरे धर्म की बात नहीं कर रहा हूँ, एक ही धर्म में एक ही देश में इतनी कट्टरवादी सोच बढ़ जाती है कि वहाँ के बांग्लादेश को अलग होना पड़ा। और जब बांग्लादेश अलग हुआ उस समय भारत जो है आकर उन्होंने ये नहीं सोचा कि ये दूसरे देश के लोग हैं, दूसरे धर्म के लोग हैं। भारत की सरकार ने इतनी मदद की उस देश को बनाने में। और उसके बाद इतना ही नहीं, 1972 में जब बांग्लादेश अलग हुआ उस समय बहुत स्थिति खराब थी, लोगों को खाने के लिए भी नहीं थे। उस समय इस्कॉन ने इंग्लैंड में जो है, उस समय इस्कॉन के एक बहुत बड़े फॉलोअर थे जो जॉर्ज हैरिसन। उन्होंने क्या किया, सारे इस्कॉन के भक्तों के साथ एक कंसर्ट किया और 1972 में लगभग 100 करोड़ रुपए इकट्ठा किए और वो सारे के सारे पैसे जो है बांग्लादेश भेजे वहाँ के माइनॉरिटी के हेल्प के लिए। तो आप देखिए, उस समय भी इतना हेल्प किया, लेकिन आज इस्कॉन को उसी देश में बोला जा रहा है कि ये कट्टरवादी है, कट्टरवादी सोच है। बिल्कुल। और कट्टरवादी सोच इस कदर हावी हो गई है परवेज हयात साहब कि अब भारत विरोध भी जो है वो खुलकर नजर आने लगा है। मतलब भारत के खिलाफ भी हो गए। ये कौन से बांग्लादेशी मिजाज के लोग हैं, बांग्लादेश के लोग हैं जो भारत के खिलाफ आवाज बुलंद करते हुए नजर आ रहे हैं। ये कैसा कट्टरपंथ है जो मुजीबुर रहमान की जो मूर्तियां हैं उसके खिलाफ बातें होने लगी हैं, उसको हटाने की बातें हो रही हैं, उसकी बेहुर्मियत की जा रही है। ये क्या है? मतलब कट्टरपंथ का ये कौन सा चेहरा है जो बांग्लादेश में इस वक्त नजर आ रहा है?